अब देखिए इस पंखे को कर खोलना पड़ेगा, ये जाम हो गया है। अब इसको खोल कर देखते हैं क्या है इसमें। यहाँ से हल्का सा थोड़ा सा ठोकना पड़ेगा। देखिए पूरा फ्री है, लेकिन थोड़ा सा ग्रीस डालना पड़ेगा इसमें। अब इसको निकालना पड़ेगा। इसको निकालने के लिए यहाँ से थोड़ा ठोकना पड़ेगा। अब इसको थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। ये बेयरिंग को चेक करना पड़ेगा। देखिए कितना जाम है, बेयरिंग पूरा जाम है। इस बेयरिंग को मिट्टी तेल से पहले साफ करना पड़ेगा। तो यार इसको किस तरह से हम निकालते हैं बेयरिंग को निकाल कर ही साफ करना पड़ेगा। इसका जुगाड़ मैंने बनाया है एक। तो इस मोमबत्ती से इस बेयरिंग को निकालेंगे। तो इसको हल्का हल्का सा चूर के इसमें डालिए और डालकर इससे प्रेस करना पड़ेगा। धीरे धीरे ये अपने आप बाहर आ जाएगा। चूर दिया। अब इसको पूरा भर के इसी तरह से प्रेस करते जाना है। देखिए आधा निकल गया, थोड़ा सा और करना है। ये देखिए बेयरिंग हमारे निकल गया। अब इसको हम साफ कर लेंगे। देखा यार, ये मोमबत्ती से मैंने किस तरह से ये बेयरिंग को निकाल दिया। अब इसमें क्या करेंगे, नया ग्रीस इसमें लगाएंगे।
ठीक है, ये लग गया। देखिए ये बीच वाले पोजीशन पे मत ठोकिएगा, ये साइड ही हम लोग को ठोकना है, ठीक है। अगर बीच वाले पे ठोकिएगा तो ये वायरिंग खराब हो जाएगा। अब इसे भी साफ कर दे। अब इसको ऊपर से इस तरह से देकर लगा देंगे। ये ऊपर वाले वायरिंग भी ग्रीस को लगाएंगे। हो गया। अब इसे भी यहाँ पे ठोक देंगे चारों तरफ। इस तरह से हल्के हल्के मारना है, ये अपने आप अंदर चला जाएगा। अब इसको इस तरह से बैठा दीजिए और ऊपर से इसे लगा देंगे। देखिए पंखा मैंने लगा दिया है। अब इसे चालू करके देखते हैं। चालू करो बेटा। ठीक है दोस्तों, हम जरूर कर देना।